3 रातें कोई नींद नहीं। ये खांसी मेरी पसलियां तोड़ देगी। तुम्हारा शरीर एक युद्ध लड़ रहा है, तुम हार रहे हो। गांव के वैद्य का काढ़ा विफल रहा, ये बेकार है। ये कोई काढ़ा नहीं है, ये धरती की अपनी कृपा है। शहद गले को शांत करता है, यह तुम्हारे गले की जलन को कम करता है। लेकिन काली मिर्च शरीर को जगाती है, यह उपचार को गहराई तक ले जाती है। धांगा है, एक ठीक करता है, दूसरा पहुंचाता है। प्राचीन विज्ञान सरल है, मजाक नहीं।